आज मैं रक्षाबंधन स्पेशल 6 तरह की मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ जो झटपट बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे कभी भी किसी भी वक्त बनाकर तैयार कर सकते हो और स्वाद में सब एक से बढ़कर एक है। तो श्वेता रेसिपीज में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बनाती हूँ नारियल का मिठाई। नारियल का मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दूध। तो मैंने यहाँ पे 1 कप दूध ले लिया है। दूध में उबाल आने देंगे। दूध में उबाल आ चुका है। तो जैसे ही दूध में उबाल आ जाए इसमें डालेंगे चीनी। तो हाफ कप जितना इसमें चीनी डाल देंगे। तो मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। चीनी को इसमें घुलने देंगे। चीनी यहाँ पे घुल चुका है और जैसे ही चीनी घुल जाए तो इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा। तो 1 कप इसमें नारियल का बुरादा डाल देंगे। कोकोनट पाउडर बहुत ही आसानी से आपको हर शॉप पे ये मिल जाएगी और इसे लगातार चलाते हुए हमें गाढ़ा कर लेना है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे चलाते रहें लगातार जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। तो धीरे धीरे आप सब देख सकते हो कि ये गाढ़ा हो रहा है। थोड़ा सा अब इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। जैसे ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए इसमें डाल देंगे हाफ कप मिल्क पाउडर। इसे लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि ये एक डो जैसा ना बन जाए, थोड़ा सा और गाढ़ा ना हो जाए तब तक इसे लगातार चलाते रहें। मिल्क पाउडर से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, बिल्कुल मावा जैसा। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये गाढ़ा हो जाता है। बहुत ज़्यादा इसे हमें ड्राई नहीं करना है, हल्का सा सॉफ्ट जैसा ही रखना है। तो देखिए इस स्टेज पे जब आ जाए फिर गैस को बंद कर देंगे। इससे ज़्यादा अब इसे हमें ड्राई नहीं करना है। बहुत ज़्यादा ड्राई करने पे जब आप इसके पेड़े बनाएंगे तो अच्छे चिकने पेड़े बनकर तैयार नहीं होता है। इसीलिए हल्का सा जब ये थोड़ा सा सॉफ्ट जैसा रहे तो ही आप गैस को बंद कर दें और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। ये ठंडा हो चुका है। अब इसमें से हम थोड़ा सा मिश्रण लेंगे। आप चाहे तो इसके लड्डू भी बनाकर तैयार कर सकते हो, लेकिन मैं इसका पेड़ा बना के तैयार करने वाली हूँ। तो इस तरह से मिश्रण लेके गोल कर लेंगे और इसे हमें पेड़े का आकार दे देना है। तो गोल करते हुए हल्का सा दबाते हुए इसे पेड़े जैसा बना ले, घुमाते हुए चिकना कर लेंगे। तो सभी पेड़े आप इस तरीके से बना के पहले रख लें। तो सभी पेड़े को सेम तरीके से बनाते हुए हमें रख लेना है। तो सभी मिश्रण से मैंने पेड़े बनाकर तैयार कर लिया है। अब लेंगे थोड़ा सा ड्राई कोकोनट, नारियल का बुरादा ले लेंगे थोड़ा सा सूखा वाला और इसमें अच्छी तरीके से इसको कोट कर लेंगे ताकि ये देखने में बिल्कुल मार्केट की तरह बाजार जैसा लगे, अच्छा लगे। तो सारे को इसी तरह से हमें कोट कर लेना है। तो देखिए यहाँ मैंने सारे नारियल के पेड़े को मैंने नारियल के बुरादे में अच्छी तरीके से कोट कर लिया है। तो कोकोनट पेड़े तो बनके यहाँ रेडी हो चुका है, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा गार्निश कर दे रही हूँ। तो यहाँ मैंने पानी में थोड़ा सा केसर के धागे और थोड़ा सा केसरी फूड कलर डाल के मिक्स कर लिया है और इसे इस पे डाल के थोड़ा सा इसे हम गार्निश कर लेंगे। ये देखने में थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके ऊपर हम एक एक केसर के धागे लगा दे रहे हैं ताकि बिल्कुल मार्केट जैसा लुक आए। और जो चीज़ देखने में अच्छा लगता है वो खाने में भी ज़्यादा टेस्टी लगता है, देख के ही मन खुश हो जाता है। तो ऊपर से मैं थोड़ा सा पिस्ता डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से आप इसे गार्निश कर सकते हो। और ये लीजिए टेस्टी टेस्टी नारियल के बुरादे से बहुत ही टेस्टी सा पेड़ा बनकर रेडी हो चुका है, बिल्कुल बाजार जैसा। तो आप इस रक्षाबंधन पे आप इस पेड़े की रेसिपी को ज़रूर बना कर ट्राई कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो नारियल के पेड़े तो बनके रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम बनाते हैं नारियल के लड्डू, वो भी बिल्कुल अलग तरीके से। लड्डू बनाने के लिए हमें चाहिए दूध। तो आधा लीटर मैंने यहाँ पे फुल क्रीम दूध ले लिया है। ये बॉयल किया हुआ दूध है। तो दूध को फिर से हम बॉयल कर लेंगे। दूध में यहाँ उबाल आ चुका है तो फ्लेम को मीडियम कर देंगे और थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते हुए किनारों से मलाई निकालते हुए इसमें मिक्स करते जाएंगे। इसका हमें रबड़ी बनाकर तैयार कर लेना है। तो थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते हुए दूध को गाढ़ा करेंगे। थोड़ी थोड़ी देर पे आप दूध को चलाते रहें और किनारों से मलाई निकालते हुए इसमें मिक्स करते जाएं।
थोड़ी देर में आप देखेंगे कि दूध यहाँ पे गाढ़ा हो चुका है। तो जब इस स्टेज पे आ जाए, दूध हल्का गाढ़ा हो जाए, तब इसमें डाल देंगे हल्का सा फूड कलर। तो मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर का फूड कलर डाला है। आप चाहे तो इसमें कोई सा भी फूड कलर, कोई भी कलर का डाल सकते हो, जो भी आपको पसंद हो, या बिना कलर का भी आप बना सकते हो। अब जब इसमें कलर अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है 1 कप नारियल का बुरादा। नारियल के बुरादों को भी इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही ये मिक्स हो जाए, 1/4 कप इसमें डाल देंगे चीनी। तो मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। चीनी को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए हमें पकाना है, जब तक कि चीनी अच्छी तरीके से इसमें मिक्स ना हो जाए, मेल्ट ना हो जाए। जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाए, इसमें डाल देंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर और 1 चम्मच घी। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इलायची पाउडर और 1 चम्मच घी डाल दिया है। वीडियो शूट नहीं कर पाई, इसलिए नहीं दिखा पाई हूँ। तो इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर और 1 चम्मच घी डाल दिया है। इसे भी मैंने इसमें मिक्स कर लिया है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे एक बाउल में और ठंडा होने देंगे। तो देखिए, मिश्रण को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और ये ठंडा हो चुका है। तो चलिए अब इसका लड्डू बना लेते हैं। आप इसके पेड़े भी बना सकते हो, जैसा कि मैंने पहले वीडियो में बनाया था। आपका जो भी मन हो, लड्डू पेड़े जो भी बनाने का। तो मैं इसका लड्डू बना के तैयार कर लेती हूँ। तो इस तरह से थोड़ा सा मिश्रण लेके गोल करते हुए इसका लड्डू बना के तैयार कर ले। तो बड़ा छोटा अपने हिसाब से आप लड्डू बना सकते हो। तो सभी लड्डू पहले इस तरीके से बना के रख लेना है। तो यहाँ मैंने सारा लड्डू बनाकर तैयार कर लिया है। अब लेंगे थोड़ा सा सूखा नारियल का बुरादा और सारे लड्डू को इसमें कोट कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा कलर डालने से लड्डू जो है देखने में थोड़ा काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। अगर आप कलर नहीं डालना चाहते हो तो इसे स्किप भी कर सकते हो, लेकिन कलर डालने से आप देख सकते हो कि लड्डू कितना ज़्यादा टेस्टी दिखने में लग रहा है। तो सभी लड्डू को इसी तरीके से नारियल के बुरादे में कोट कर ले, ताकि ये बिल्कुल मार्केट जैसा लगने लगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लड्डू बनकर तैयार हुआ है। इसमें मैंने मिल्क पाउडर नहीं डाला है। आप चाहे तो अगर मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते हो तो इस तरीके से लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हो। टेस्टी टेस्टी लड्डू बनकर तो तैयार हो चुका है। तो चलिए अब बनाते हैं बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सा मिठाई, वो भी बिना गैस जलाए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है 1 कप जितना मिल्क पाउडर। आप यहाँ पे कोई भी बर्तन ले और उससे सारा मेजरमेंट कर सकते हो। 3/4 कप इसमें डाल देंगे नारियल का बुरादा और 1/2 कप इसमें डाल देंगे पिसा हुआ चीनी। तो चीनी फाइन पाउडर बनाकर फिर आप इसमें डालें। इसमें चीनी ना डालें, पाउडर बनाकर डालें। अच्छी तरीके से सभी को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के एक डो तैयार करना है। तो डो थोड़ा हार्ड लगा के तैयार करेंगे, सॉफ्ट डो नहीं लगाएंगे, हार्ड डो लगाएं। हार्ड डो लगा के तैयार करें तो मिठाई बनाने में ज़्यादा अच्छी होगी, इसका शेप जो है वो ज़्यादा अच्छा आएगा। इसलिए डो थोड़ा हार्ड लगा के तैयार करें। इसलिए इसमें हमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसका डो लगाना है, एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे हार्ड डो लगा के तैयार कर लिया है। इसे हम 2 भागों में डिवाइड कर लेंगे। तो 2 भागों में सेम तरीके से हम अलग अलग कर लेंगे और 2 बाउल में लेंगे। एक बाउल में थोड़ा सा हम एसेंस 2 से 3 ड्रॉप इसमें एसेंस डालेंगे। अगर आपके पास एसेंस ना हो तो आप यहाँ पे इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे। तो यहाँ मैंने ऑरेंज फूड कलर थोड़ा सा डाल दिया है। आप अपने हिसाब से जो भी कलर आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हो। तो देखिए, दोनों को मैंने अलग अलग बाउल में रखा है, एक में ऑरेंज कलर और एक में वाइट। अब वाइट वाला हम लेंगे और थोड़ा सा घी डालें और इसे इस तरह से फैला लें, ताकि जब इसे हम इस पर फैलाएं तो ये इसमें चिपके नहीं। अब इसे लंबा रोल कर लेंगे और लंबा रोल करते हुए इसे भी हम 2 भागों में डिवाइड कर लेंगे। तो इसे मैंने लंबा रोल कर लिया है। तो दो बीच से इसे हमें कट कर लेना है। तो बराबर बराबर हम इसे कट कर लेंगे। अब एक लेके इसे लंबा रोल करके स्क्वायर शेप में दे देंगे। तो इस तरह से रोल कर ले और इसे स्क्वायर शेप इसका बना ले। इसीलिए मैंने बोला कि यहाँ पे थोड़ा डो हार्ड लगाए। हार्ड डो रहने पे इसमें स्क्वायर शेप बनाने में आपको आसानी हो जाएगी। अगर थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा तो फिर बहुत दिक्कत आती है। तो देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसका स्क्वायर शेप बनाकर तैयार कर लिया है। अब लेंगे यहाँ पर फॉइल पेपर, इसके ऊपर हम इसे इस तरीके से रख लेंगे। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर रेडी हो जाता है बिना गैस जलाए। अब सेम प्रोसेस से हम ऑरेंज कलर का लेंगे। ऑरेंज कलर भी इसी तरीके से हमें 2 भागों में डिवाइड कर लेना है और लंबा रोल करते हुए इसका भी हमें स्क्वायर शेप बना लेना है। तो देखिए, इस तरीके से इसे भी हम लंबा कर लेंगे और 2 भागों में इसे कट कर लेंगे।
तो बराबर बराबर आप इसे कट करें। और इसका भी हम सेम प्रोसेस से इसी तरीके से जैसे वाइट वाले का बनाकर तैयार किया है, सेम प्रोसेस से इसी तरह इसका भी स्क्वायर शेप बनाकर तैयार कर लेना है। देखिए इस तरीके से इसे भी हम फॉइल पेपर पर रखेंगे, ठीक इसके बगल में इस तरीके से अच्छी तरीके से हम इसे दोनों को सेट कर लेंगे। अब फॉइल पेपर से इसे हमें अच्छे तरीके से बंद कर देना है। तो शेप देते हुए इसे अच्छी तरीके से बंद कर दें। चारों तरफ से अच्छी तरीके से इसे फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से इसे दबाते हुए इसे फोल्ड कर ले। तो देखिए इसे मैंने चारों तरफ से अच्छी तरीके से फोल्ड कर लिया है। अब इसे हमें 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देते हैं ताकि ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। जब तक ये सेट हो रहा है तब तक हम दूसरा वाला भी सेम प्रोसेस से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए 10 मिनट के बाद मैंने यहाँ पे दूसरा वाला भी सेम प्रोसेस से बनाकर तैयार कर लिया है और इसे 10 मिनट के बाद मैंने फ्रिज से निकाल लिया है। तो निकालने के बाद इसके फॉइल पेपर को निकाल लेंगे और जो मैंने नीचे बना के रखा हुआ है ऑरेंज कलर हम वाइट तरफ रखेंगे और वाइट तरफ ऑरेंज तरफ रखेंगे इसके ऊपर। अब इसे भी अच्छी तरीके से फोल्ड कर लेंगे, चिकना करते हुए इस तरीके से दबाते हुए अच्छी तरीके से चारों तरफ से इसे फोल्ड कर लेना है। और इसे भी हमें 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। तो 15 मिनट के बाद इसे हम फ्रिज से निकाल लेंगे। तो देखिए इसे मैंने अच्छी तरीके से चिकना कर लिया है। तो चलिए इसे फ्रिज में रख देते हैं। 15 मिनट के बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। आप चाहे तो इसे फ्रीजर में भी रख सकते हो अगर बहुत ज़्यादा जल्दबाजी हो तो फॉइल पेपर को हम निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से मिठाई सेट हो चुका है। तो बिना गैस जलाए आप इस तरीके से टेस्टी मिठाई बनाकर रेडी कर सकते हो। तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पे चांदी वर्क लगा दिया है ताकि बिल्कुल बाजार जैसा लगे। अब इसे हम कट कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा पतला नहीं कट करेंगे, थोड़ा सा मोटा जैसा ही हल्का हल्का इसी तरह से कट कर लेंगे। और आप देख सकते हो कितनी अच्छा डिजाइन बनकर तैयार हुआ है। और ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बिल्कुल बाजार जैसा। तो आप इस तरीके से टेस्टी मिठाई बनाकर रेडी कर सकते हो, वो भी बिना गैस जलाए। 3 मिठाई की रेसिपी बनकर यहाँ पे तैयार हो चुका है। तो चलिए अब चौथी मिठाई की रेसिपी बनाते हैं। तो चौथी में हम बना लेते हैं रसगुल्ले। तो चलिए बनाते हैं। रसगुल्ले बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 लीटर गाय का दूध ले लिया है। तो रसगुल्ले के लिए गाय का दूध परफेक्ट होता है। तो जब भी आप रसगुल्ले बनाएं तो गाय का ही दूध ले। तो 1 लीटर दूध यहाँ पे मैंने ले लिया है। दूध में हम उबाल आने देंगे। तो जब तक दूध में उबाल आ रहा है तब तक हम दूध फाड़ने की तैयारी कर लेते हैं। दूध फाड़ने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है विनेगर। विनेगर से दूध अच्छा फट जाता है। आप यहाँ पे नींबू का भी रस ले सकते हो। तो एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे विनेगर ले लिया है। घर के नॉर्मल चम्मच से अगर आप इसे नापोगे तो 4 से 5 चम्मच ये विनेगर आएगा। तो आप इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर लो, 2 से 3 बड़ी चम्मच जितना इसमें पानी मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पे नींबू का रस भी ले सकते हो। तो नींबू के रस में भी थोड़ा सा पानी डाल के आप इसे दूध में डाल के इसे फाड़ सकते हो। विनेगर से दूध अच्छा फट जाता है। तो यहाँ मैंने ले लिया है। अब दूध में भी आप देख सकते हो कि यहाँ उबाल आ चुका है। गैस को बंद कर देंगे और 5 मिनट के लिए हल्का सा इसे ठंडा होने देंगे। तो इस तरीके से चलाते हुए 5 मिनट के लिए दूध को ठंडा कर ले। अब थोड़ा इसमें विनेगर डालेंगे। 5 मिनट के बाद जब हल्का सा दूध ठंडा हो जाए तो थोड़ा विनेगर डालते जाएंगे और इसमें मिक्स करते जाएंगे। सेम इसी तरीके से आप नींबू का रस भी इसमें डाल के और दूध को फाड़ सकते हो। तो देखिए इस तरीके से विनेगर लेंगे और इस तरीके से फैलाते हुए डालेंगे और धीरे धीरे इसे चलाते जाएंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि दूध अच्छा फट जाता है। अगर ना फटे तो फिर गैस को एक बार ऑन करके फिर से एक बार दूध को उबाल ले। तो आप देखेंगे कि दूध बहुत ही आसानी से फट जाता है। दूध यहाँ अच्छी तरीके से फट चुका है। आप देख सकते हो कि छेने और पानी अलग अलग हो चुका है। तो चलिए अब इसे हम छान लेते हैं। इसके लिए लेंगे एक कॉटन कपड़ा। तो बड़ा सा बर्तन में एक कॉटन कपड़ा बिछा लें ताकि आसानी से दूध इसमें जो छेना है वो छान सके। तो इस तरीके से आप बिछा लें और इसे हम छान लेंगे। इसे अच्छी तरीके से पानी से साफ़ कर लेंगे ताकि जो भी विनेगर का खटास हो वो निकल जाए, इसमें न रहे। तो पानी से अच्छी तरीके से इसे साफ़ कर ले।
इसे मैंने पानी से अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है। अब इस तरीके से कपड़ा पकड़ते हुए हाथ से दबाते हुए हमें इसका पानी निकाल लेना है और इसे पानी निकलने के बाद इसे एक जगह टांग दें ताकि जो भी इसमें थोड़ा बहुत पानी हो वो निकल जाए। इसे हाथ से निचोड़ने के बाद इसे मैंने कहीं पे टांग दिया था और इसका पानी निकल चुका है, तो इसे निकाल लेंगे हम एक बड़ा सा प्लेट में। अब इसे हाथ से मसलते हुए हमें इसे सॉफ्ट कर लेना है, तो हाथ से इसे मसलते हुए सॉफ्ट कर लें। इसे करीब आपको 5 से 7 मिनट तक हथेली से मसलना है। जितना आप इसे सॉफ्ट करेंगे मसलेंगे उतना ज़्यादा रसगुल्ले सॉफ्ट स्पंजी बनकर तैयार होता है। तो करीब इसे 5 से 7 मिनट अच्छी तरीके से इसे मसलते हुए सॉफ्ट कर ले। जैसे जैसे आप इसे मसलते जाएंगे वैसे वैसे ये सॉफ्ट स्मूथ होता जाएगा। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि कैसे ये स्मूथ जैसा हो चुका है, एकदम बहुत ही सॉफ्ट बन हो चुका है। तो करीब इसे मैंने 7 मिनट तक लगातार मसल लिया है। तो चलिए तब तक हम इसकी चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 कप चीनी और इसी कप से 5 कप इसमें डाल देंगे पानी। पानी इसमें हम थोड़ा ज़्यादा डालते हैं क्योंकि इसकी चाशनी जो है वो पतली रहती है, तो इसका चाशनी पतला ही रखना है, गाढ़ा नहीं रखना है। तो 1 कप चीनी में मैंने यहाँ पे 5 कप पानी डाला है। फ्लेम को इस समय हाई रखेंगे और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। यहाँ पे मैंने 4 से 5 इलायची को अलग अलग इस तरह से कूट के डाल दिया है। आप यहाँ पे पाउडर भी डाल सकते हो। अब इसमें हम अच्छा सा उबाल आने देंगे, बॉयल होने देंगे। तो चलिए जब तक ये बॉयल हो रहा है तब तक हम रसगुल्ले बना लेते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेके और इसे गोल कर लेंगे। आपको ये दिख रहा है इसमें बहुत ज़्यादा क्रैक्स नहीं रहनी चाहिए, एकदम चिकना बॉल्स बनाकर तैयार करेंगे। अगर इसमें बहुत ज़्यादा क्रैक्स दरारें आ रही हो तो थोड़ा सा आप इसे और मसल लें। तो यहाँ पे रसगुल्ले में कोई भी क्रैक्स दरारें नहीं आ रही है, बहुत ही चिकने रसगुल्ले बनकर तैयार हो रहा है। तो इसी तरीके से हमें रसगुल्ला बना के तैयार कर लेना है। तो छोटा बड़ा अपने हिसाब से आप बना सकते हो, लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब ये पानी में हम इसे डालेंगे तो ये साइज़ में और भी बड़ा हो जाता है। तो पानी में अच्छा उबाल आ चुका है। अब एक एक करके इसमें रसगुल्ले डालेंगे। गैस का फ्लेम इस समय आपको हाई रखना है, हाई फ्लेम पे इसमें डालना है और थोड़ी थोड़ी रुक रुक के हम इसमें डालेंगे। इसमें जो बॉयल है वो कम नहीं होनी चाहिए, पानी इसका हमेशा जो चाशनी उबलते रहना चाहिए, इसका टेम्परेचर बिल्कुल भी कम नहीं होना चाहिए। तो एक एक करके इसमें रसगुल्ले डालेंगे। आप देख सकते हो कि पानी तेज़ी से उबल रहा है, तो बस ऐसे ही उबाल इसमें आते रहना चाहिए। इसमें सारे रसगुल्ले को मैंने डाल दिया है। गैस का फ्लेम हाई ही रखें, इसको कम ना करें। तो हाई फ्लेम पे इसे ढक के 5 मिनट हम पकाएंगे और 5 मिनट बाद फिर इसे हम चेक करेंगे। हाई फ्लेम पे इसे 5 मिनट मैंने पका लिया है। तो चलिए 5 मिनट बाद इसे देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि 5 मिनट के बाद रसगुल्ले साइज में कितना बड़ा हो चुका है। तो 5 मिनट के बाद चम्मच को उल्टे साइड से हम इस तरीके से इसे पलटेंगे। तो इसे बहुत ही हल्के हाथों से चलाएं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इस समय सॉफ्ट होता है। अब इसे ढक देंगे और 5 मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाना है। तो गैस को इस टाइम में मीडियम कर दें और मीडियम फ्लेम पे 5 मिनट और पका लेंगे। 5 मिनट इसे मैंने और पका लिया है और आप देख सकते हो। तो एक बार फिर से इसे हम इस तरह चला लेंगे। अगर चाशनी गाढ़ा लगे तो इसमें हल्का सा गर्म पानी हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा, ताकि चाशनी जो है वो ये ना हो। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। पानी का टेम्परेचर जो है कम नहीं होना चाहिए, इसलिए इसमें गर्म पानी डालें। अब ढक के मीडियम फ्लेम पे 7 मिनट और पका लेंगे। 7 मिनट मीडियम फ्लेम पे मैंने और पका लिया है और आप देख सकते हो रसगुल्ले साइज में काफ़ी बड़ा हो चुका है। बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी रसगुल्ले बनकर रेडी हो चुका है। तो यहाँ मैंने टोटल 17 मिनट रसगुल्ले को पकाया है। स्टार्टिंग में 5 मिनट हाई फ्लेम पे और मीडियम फ्लेम पे 5 मिनट करके फिर ढक के 7 मिनट। तो टोटल यहाँ मैंने 17 मिनट रसगुल्ले को पका लिया है। चाशनी गाढ़ी इसकी नहीं रहनी चाहिए बहुत ज़्यादा। आप देख सकते हो इसकी चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है। तो फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और इसे अच्छी तरीके से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम रसगुल्ले को सर्व करेंगे। रसगुल्ले यहाँ अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट स्पंजी रसगुल्ले बनकर तैयार हुआ है। देखिए जब मैं इसे दबा रही हूँ और दबाते के साथ जब इसे मैं चाशनी में डाल रही हूँ तो वापस ये कैसे फूल जा रहा है। इससे ही आपको पता चल रहा होगा कि कितना सॉफ्ट स्पंजी रसगुल्ला बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप घर पे बहुत ही आसानी से रसगुल्ले बनाकर तैयार कर सकते हो। टेस्टी टेस्टी रसगुल्ले भी बनकर यहाँ रेडी हो चुका है। तो चलिए अब बनाते हैं मखाने की बर्फ़ी।
मखाने की बर्फ़ी बनाने के लिए हमें चाहिए मखाना। तो यहाँ मैंने 3 कप मखाना ले लिया है। वज़न से ये 300 ग्राम है। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमें रोस्ट कर लेना है। थोड़ी देर चलाने के बाद मखाने से अच्छी आवाज़ें आने लगती है। इसे थोड़ी देर बाद तोड़ के देखिए। जब आसानी से ये टूटने लगे तो समझिए कि ये अच्छा रोस्टेड हो चुका है। तो एक मखाना लें और इसे हाथ से दबाते हुए तोड़ के देखें। थोड़ी देर लगातार चलाते हुए इसे मैंने रोस्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं जब इसे मैं हाथ से तोड़ रही हूँ तो कितनी आसानी से ये टूट रहा है। तो बस इस तरह ही इसे रोस्ट कर लेना है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ एक बर्तन में और इसी में डाल देंगे हम थोड़ा सा काजू। तो 1/3 कप के लगभग मैंने यहाँ पे काजू ले लिया है। काजू को भी हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। काजू को हमें बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। काजू को भी मैंने यहाँ पे थोड़ी देर चलाते हुए रोस्ट कर लिया है और काजू भी हल्का सा रोस्ट हो चुका है। तो इसे ठंडा होने देंगे। मखाने को भी हम ठंडा कर लेंगे। अब एक जार लेंगे, जार में मखाना डालेंगे और इसका एक फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। तो फाइन पाउडर बनाकर तैयार करें, मोटा पाउडर नहीं बनाना है। तो देखिए मखाने का मैंने फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अगर ये थोड़ा बहुत मोटा हो गया हो तो आप इसे छान सकते हो। देख सकते हो आप, मैंने इसका फाइन पाउडर बनाया है। तो इसे निकाल लेंगे एक बाउल में। काजू को भी हम डाल देंगे जार में और इसका भी फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। तो काजू को रुक रुक के चलाएंगे पल्स मोड पे। अगर काजू थोड़ा सा मोटा हो गया हो तो आप इसे चाल सकते हो। मैंने इसका फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। इसे भी हम मखाने के साथ बाउल में निकाल लेंगे। इसी के साथ इसमें 1/4 कप के लगभग डाल देंगे नारियल का बुरादा। इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हो। सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो इसे मैंने मिक्स कर लिया है। अब पैन में डालेंगे 2 कप दूध। तो यहाँ मैंने फुल क्रीम 2 कप दूध ले लिया है। ये बॉयल किया हुआ दूध है। तो मैंने यहाँ पे बॉयल किया हुआ दूध लिया है, इसलिए मैं इसमें अभी चीनी डाल दे रही हूँ। तो 4 चम्मच मैंने यहाँ पे चीनी डाल दिया है। अगर आप बॉयल किया हुआ दूध नहीं ले रहे हो तो पहले दूध को बॉयल कर ले, उसके बाद इसमें चीनी डालें। तो चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हो। इसी के साथ आधा चम्मच मैंने यहाँ पे डाल दिया इलायची पाउडर। सभी को मिक्स कर लेंगे और चीनी को घुलने तक हमें पका लेना है। चीनी यहाँ पे अच्छी तरीके से घुल चुका है। अब इसमें डाल देंगे मखाने और काजू का पाउडर। तो थोड़ा थोड़ा पाउडर डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। जब इसमें लम्स ख़त्म हो जाए इसके बाद फिर हम थोड़ा सा पाउडर डाल के और मिक्स करते जाएंगे। तो इसी तरह थोड़ा थोड़ा डालते हुए मिक्स करते जाना है। फ्लेम को इस समय आपको बिल्कुल लो रखना है। लो फ्लेम पे ही इसे हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ मैंने सारा पाउडर डाल दिया है। अब मिक्स करते हुए एक डो जैसा बना के तैयार कर लेना है। थोड़ी देर में ही एक डो जैसा बनकर तैयार हो जाता है। तो जब भी आपको काजू कतली बर्फ़ी खाने का मन करे तो इस तरीके से आप मखाने का भी बर्फ़ी बना के तैयार कर सकते हो। इसमें थोड़ा सा मैंने काजू डाला है जिसके कारण से इसमें काजू का टेस्ट आ जाता है। थोड़ी देर में आप देख सकते हो कि ये पैन को छोड़ने लगा है और एक डो जैसा बनकर तैयार हो गया है। तो जब इस स्टेज पे आ जाए फिर गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। प्लेट को तेल से ऑयल से अच्छे तरीके से आप ग्रीस कर लिए। आप बर्फ़ी जमाने वाला ट्रे भी ले सकते हो। प्लेट हर घर में अवेलेबल होता है, इसलिए इसे मैंने यहाँ पे प्लेट में डाला है और इसे अच्छी तरीके से फैला लेंगे। और फैलाने के बाद इसे हमें ढक लेना है ठंडा। मिठाई को मैंने फैला लिया है तो इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ये अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। तो इसे थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ दें ताकि ये सेट हो जाए। तो ये अच्छी तरीके से यहाँ पे हो चुका है ठंडा और आप देख सकते हैं कि कितने अच्छी तरीके से ये सेट हो चुका है। तो इसके ऊपर मैं लगा दे रही हूँ चांदी वर्क ताकि बिल्कुल बाजार जैसा ये लगे, जैसे काजू कतली में लगा हुआ रहता है। तो बिल्कुल काजू कतली की तरह हम इसे कट भी कर लेंगे। तो आप अपने हिसाब से इसे कट कर लें। मैं इसे डायमंड शेप में कट कर रही हूँ, बिल्कुल काजू कतली की तरह। और ये लीजिए टेस्टी टेस्टी मखाने की बर्फ़ी बनकर रेडी हो चुका है, बिल्कुल काजू कतली की तरह। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर ट्राई कर सकते हो। आप इसे व्रत में भी बनाकर तैयार कर सकते हो। तो टेस्टी टेस्टी मिठाई बनकर हो चुका है रेडी। बर्फ़ी को निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट में सारे बर्फ़ी को निकाल लिया है। तो चलिए अब बना लेते हैं ब्रेड से गुलाब जामुन। ब्रेड का गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए ब्रेड। तो मैंने यहाँ पे 8 ब्रेड ले लिया है। ये वाइट ब्रेड है
और ये मीडियम साइज़ का ब्रेड है, ना बड़ा ना छोटा। तो सभी ब्रेड के साइड वाले हिस्से को हम काट के हटा लेंगे। जितना भी ब्राउन पार्ट है सभी को कट करके हटा लें और इसका आप क्रम्स बना के तैयार करके रख सकते हो। आज जो भी नाश्ता बनाए तो उसमें आप इसे यूज कर सकते हो, इसे फेंके नहीं। तो सभी ब्रेड को इस तरीके से कट करते हुए हमें निकाल लेना है साइड वाले हिस्से को। तो यहाँ सभी ब्रेड के साइड वाले हिस्से को, ब्राउन पार्ट को मैंने हटा के साइड कर दिया है। अब सभी ब्रेड को तोड़ के हम डालेंगे एक बाउल में। तो इस तरह से तोड़ते हुए हमें बाउल में डाल लेना है। तो सभी ब्रेड को तोड़ ले। सभी ब्रेड को मैंने तोड़ लिया है। अब लेंगे दूध। अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। तो दूध बिल्कुल थोड़ा थोड़ा डालें ताकि ये जो है वो सॉफ्ट जैसा ना हो, हमें हार्ड जैसा डो बनाना है। इसलिए इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे ताकि डो जो है वो सॉफ्ट ना हो, हार्ड डो जैसा लगा के तैयार कर लेना है। सभी ब्रेड को एक जगह इकट्ठा करते हुए मैंने एक डो जैसा बनाकर तैयार कर लिया है, लेकिन ये थोड़ा सा हार्ड है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट इसे नहीं करना है, थोड़ा सा हार्ड ही बना के तैयार करेंगे। डो यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो इसे ढक के 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। तब तक चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1.5 कप चीनी और 1.5 कप पानी ले लिया है। जितना चीनी उतना ही पानी ले लेंगे। फ्लेम को इस समय हाई रखें ताकि चीनी जल्दी से घुल जाए। मिक्स कर लेंगे। चीनी यहाँ पे घुल चुका है तो इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। तो मैंने यहाँ पे 3 से 4 इलायची को इस तरह से कूट के डाला है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो इलायची इसमें ज़रूर डालें। आप यहाँ पे इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। मिक्स कर लेंगे और इस मीडियम फ्लेम पे हमें चाशनी बनानी है। तो हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, हल्का सा चिपचिपा चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ी देर पकाने के बाद चाशनी को चेक कर लेंगे। तो बीच बीच में चाशनी को चेक करते रहें। तो यहाँ चाशनी को थोड़ी देर मैंने पका लिया है। अब चेक कर लेंगे। तो थोड़ा सा चाशनी ले, हल्का सा ठंडा होने देंगे और इस तरीके से 2 उंगलियों के बीच में रख के देखें। तब इसे मैं छू रही हूँ तो ये हल्का सा चिपचिपा लग रहा है, इसमें कोई तार नहीं बन रही है। तो जैसे ये हल्का सा चिपचिपा लगे फिर गैस को बंद कर देंगे। बस इसी तरह का चाशनी बना के रेडी करना है, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला, हल्का सा चिपचिपा चाशनी। तो चाशनी तो रेडी हो चुका है। तो चलिए इसके अंदर का हम फिलिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ लिया है मैंने थोड़ा सा क्रश किया हुआ काजू। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नारियल का बुरादा। तो 2 चम्मच मैंने यहाँ 2 से 3 चम्मच नारियल का बुरादा डाल दिया है। आप अपने हिसाब से यहाँ पे कम ज़्यादा भी कर सकते हो। थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर और इसमें थोड़ा सा डाल देंगे दूध और इसे मिक्स कर लेंगे। आप बिना फिलिंग का भी बना सकते हो ये, लेकिन अंदर से देखने से अच्छा लगता है। थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें सॉफ्ट जैसा नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा डालेंगे, ये ड्राई ही रहना चाहिए। तो देखिए इसे मिक्स करते हुए मैंने बनाकर रेडी कर लिया है। अब ब्रेड के डो की तरफ चलते हैं। इसमें डालेंगे 1 से 2 चम्मच घी और इसे मसलते हुए अच्छा स्मूथ सॉफ्ट कर लेना है। तो 2 चम्मच इसमें मैंने घी डाल दिया है। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। अब इसे मसलते हुए हल्के हाथों से, हथेली से इसे सॉफ्ट कर लेना है। इसे बॉल बना के चेक करें और जब ये क्रैक्स ना हो तो समझे कि ये हो चुका है। इतना ज़्यादा हमें इसे स्मूथ बनाना है। तो देखिए थोड़ी देर मसलते हुए इसे मैंने सॉफ्ट जैसा कर लिया है। देखिए जब इसे मैं उंगलियों से दबा रही हूँ तो इसमें कोई भी क्रैक्स, दरारें नहीं आ रही है। अब इसमें से हम थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेते हुए गुलाब जामुन बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके बॉल्स बनाकर तैयार कर ले, छोटा बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हो। तो इस तरह से बॉल्स लेके अंगूठे से दबाते हुए पहले फैला लेंगे और इसके अंदर स्टफिंग डालेंगे। फिलिंग जो बनाकर तैयार किया हुआ था वो भरेंगे और इसे अच्छी तरीके से बंद करते हुए बॉल्स बना लेंगे। तो इसमें कोई भी क्रैक्स, दरारें नहीं रहनी चाहिए। तो इसी तरीके से सारा बॉल्स बना के आप तैयार कर ले। देखिए कितना चिकना बॉल्स बनकर तैयार हुआ है। तो इसी तरीके से बनाना है। सारे गुलाब जामुन का बॉल्स मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए गैस पे मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। आप चाहे तो इसे घी में भी फ्राई कर सकते हो या घी तेल मिक्स करके भी फ्राई कर सकते हो। तेल को हमें यहाँ पे हल्का सा गर्म रखना है और गुलाब जामुन में तेल हमें बहुत ही हल्का सा गर्म करना है, लेकिन ब्रेड का गुलाब जामुन बनाने के लिए तेल थोड़ा सा गर्म रहना चाहिए। देखिए जैसे मैंने इसमें बॉल्स थोड़ा सा डाला है चेक करने के लिए, तो कैसे इसमें बबल्स आ रहे हैं, बस इतना सा बबल्स आना चाहिए। तेल इतना गर्म रहना चाहिए कि जब इसमें हम बॉल्स डालते जाए तो बबल्स आना शुरू हो जाए।
ब्रेड का गुलाब जामुन बनाने के लिए तेल हमें थोड़ा गर्म ही चाहिए। जैसे ही हम इसमें गुलाब जामुन डालें डायरेक्ट ये तुरंत ऊपर से पक जाए, इसलिए अंदर तक ये तेल एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है। अगर कम तेल में आप इसे डालेंगे तो ब्रेड है तो तेल अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, सोख लेता है। इसीलिए तेल हल्का गर्म में डालें कि डालते के साथ हल्का सा ये पक जाए। जब लगे कि ऊपर से ये हल्का पक चुका है, फिर गैस का फ्लेम आप लो टू मीडियम कर दें और थोड़ी थोड़ी देर पे इसे लगातार चलाते हुए पका लें। इसे पकने में, कलर आने में करीब 5 से 7 मिनट लग जाता है। स्टार्टिंग में तेल गर्म रखें, बाद में फ्लेम को लो टू मीडियम करने के बाद इसे पलटते हुए हमें इसमें कलर आने तक फ्राई कर लेना है। और आप देख सकते हैं कि गुलाब जामुन में अच्छा सा कलर आ चुका है। अगर आप इसे और ज़्यादा डार्क करना चाहते हो, डीप करना चाहते हो तो कर सकते हो। इसे निकालेंगे और डायरेक्ट डालेंगे चाशनी में। चाशनी को पहले चेक कर ले। चाशनी हल्का सा गर्म रहना चाहिए, इतना कि जब इसे हम उंगली से छुएं तो जले नहीं, इतना गर्म रहना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा ठंडा में आप डालेंगे तो चाशनी अंदर तक एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। इसलिए हल्का सा गर्म चाशनी में गुलाब जामुन को डालें और इसे इस तरीके से डुबो देंगे। आधे से 1 घंटे के लिए इसे हम चाशनी में रख देंगे। 1 घंटे के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। गुलाब जामुन को मैंने चाशनी से बाहर निकाल लिया, 1 घंटा हो चुका है। बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी ब्रेड का गुलाब जामुन बनकर रेडी हुआ है। देखिए, जब मैं इसे छू रही हूँ, देखिए कितना दबाते हुए, देखने से, छूने से आपको पता चल रहा होगा कि कितना स्पंजी अंदर तक रस एब्जॉर्ब हो चुका है। तो एक गुलाब जामुन को मैं आपको काट के दिखा रही हूँ। बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी गुलाब जामुन बनकर तैयार होता है। ब्रेड का भी गुलाब जामुन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में भी। और ये देखिए अंदर तक रस एब्जॉर्ब हो चुका है। ब्रेड से भी गुलाब जामुन बनकर रेडी हो चुका है। तो यहाँ मैंने 6 मिठाई की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। आपको इसमें से जो भी पसंद आए आप वो रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हो। सभी मिठाई एक से बढ़कर एक टेस्टी और स्वादिष्ट है और बनाना बहुत ही आसान है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।